अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो हम हिटाची ZX 200 बना रहे हैं। ये मशीन किस किस को पसंद है आप मुझे कमेंट में लाजमी बताएं। चलो आज मैं आपको इसकी इंजन दिखाता हूँ और इसकी पाइपलाइन असेंबली वीडियो दिखाता हूँ। तो ऊपर चलते हैं। ये मशीन बिल्कुल ख़त्म थी, इसको हम रिपेयर कर रहे हैं। ये देखो, इस मशीन में सीजो का इंजन लगा हुआ है और इसका एक ही पंप है, एक पंप लगा हुआ है और ये मशीन बहुत अच्छी है। ये इसका बूम है। अभी तक हमने बकेट नहीं लगाया हुआ, बकेट भी लगाएंगे इसका और इसका केबिन का भी काम करेंगे।